किसी भी स्कूल या कोचिंग में, ट्यूशन में केवल सिलेबस कंप्लीट कराया जाता है। वो ये नहीं बताया जाता है वो है क्या चीज़ जो भी लिखवा रहे हैं या पढ़ा रहे हैं। यानी कि हमें इंग्लिश सीखना इसलिए है ताकि हम ग्लोबल लैंग्वेज जान सकें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज नेक्स्ट वीडियो। जो भी अपने बच्चे को महाराष्ट्र बोर्ड का किसी भी सब्जेक्ट का हिंदी में एक्सप्लेनेशन चाहिए या मैथ हो नहीं समझ में आता तो कमेंट कर सकता है। सबसे पहले मैं उसकी बुक ही दिखाती हूँ। देखिए मेरे पास एक बुक है फोनिक्स, जो बच्चों को इंग्लिश रीडिंग इम्प्रूव कराएगी। तो मैं सिर्फ इंग्लिश रीडिंग ही नहीं सिखाती हूँ, बच्चों को इंग्लिश रीडिंग इम्प्रूव कराने के बाद राइटिंग के बाद उस इंग्लिश की हिंदी, और वो जो चैप्टर बच्चा पढ़ रहा है वो रियल लाइफ में कहाँ यूज होगा। तो पढ़ाई लिखाई बहुत जरूरी है और बहुत रियल लाइफ में हमारे काम आता है। तो इस वीडियो पे आप बने रहिए, कमेंट करें। जितना जल्दी आप हमारा सपोर्ट करेंगे उतना जल्दी हम पूरे दुनिया के लोगों को, सिर्फ इंडिया नहीं पूरी दुनिया के लोगों को मैं सिखाऊंगी, क्योंकि मैंने फर्स्ट क्लास के बच्चे को भी इंग्लिश में इम्प्रूव कर दिया, रीडिंग कर दिया। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं उनके लिए। ये जिनको आता है उनके लिए नहीं है, जिनको नहीं आता है उनके लिए है। जो भी पढ़ना चाहे वो खुद अपने बच्चे को भी वीडियो दिखा सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि ये वीडियो पेरेंट्स के लिए है और जिन बच्चों को नहीं आता उनके लिए है। तो चलिए आज हम 2 लेटर से स्टार्ट करते हैं। गाइस आज 2 लेटर वर्ड्स की रीडिंग्स है। देखिए कॉन्सोनेंट एंड वॉवेल जॉइन टू मेक वर्ड्स। कॉन्सोनेंट और वॉवेल मिल्स के वर्ड बने हुए हैं। ए म, ए की फोनिक साउंड यहाँ ए एम नहीं पढ़ा जाएगा, इसको एम, एज, एट पढ़ा जाता है, ऑन। और इन सब की हिंदी में मीनिंग भी होती है, ठीक है। बी, मी, ही, वी, इट, इज, इफ, इन। देखिए इनका मतलब होता है एम मतलब हूं, और एज की हिंदी जैसे, और एट की हिंदी पर, और ऑन की हिंदी भी, एन की हिंदी एक, ठीक है। बी यानी होना, मी यानी मुझे, ही मतलब वह, और वी मतलब हम। इट मतलब यह, इज मतलब है, इफ मतलब यदि, इन मतलब में। देखिए सबकी हिंदी और इंग्लिश में मैंने बता दी है। ये छोटे बच्चों को आपको कम से कम 10 बार प्रैक्टिस करानी है, सिर्फ एक बार लिखनी है। आपको कॉपी और पेन लेके एक बार लिखनी है और 10 बार प्रैक्टिस करानी है। बच्चे यहीं से रीडिंग सीखते हैं। जैसे बच्चों का ये फोनिक्स की बुक्स है, मैं इंग्लिश रीडिंग आपको 1 हफ्ते के अंदर सिखा दूंगी। फोनिक्स रीडिंग्स की बुक है, तो आपको अपने बच्चों के लिए फोनिक्स रीडिंग की बुक जरूर लेनी है और उन्हें सिखानी है। अगर फोनिक्स बुक नहीं ले सकते हैं तो आप हमारे वीडियो को देख के भी सीख सकते हैं। तो आपको डेली का डेली वीडियो इस चैनल पे आएगा, तो आपको सीखते जाना है। लगभग 1 हफ्ते में हम 0 लेवल से एडवांस लेवल तक इंग्लिश रीडिंग सिखाऊंगी, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और पढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।